ये बात जानते हैं कुछ लोगों को स्नोरिंग क्यों होता है, मतलब वो खर्राटे क्यों लेते हैं नींद में। चलिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। जब हम सोते हैं तो सोने के वक्त हमारे थ्रोट मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। ये रिलैक्सेशन कभी कभी इतना ज़्यादा हो जाता है कि एयरवे नैरो हो जाता है, यानी हवा के गुजरने का रास्ता पतला हो जाता है, जिसे आप पार्शियली ब्लॉकेज कह सकते हैं। हवा के गुजरने का रास्ता पतला होने की वजह से एरिया कम हो जाता है और प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, और ये हाई प्रेशर से हवा को गुजरना होता है। जब ये हवा हमारे गले में सॉफ्ट टिश्यू से टकराती है तो वाइब्रेशन होती है। इसी वाइब्रेशन की वजह से स्नोरिंग होता है, मतलब खर्राटे आते हैं। और ये आवाज़ हल्की भी हो सकती है और लाउड भी हो सकती है, ये डिपेंड करती है ब्लॉकेज पे। आप हमें कमेंट्स करके बताइए कि ये स्नोरिंग मतलब खर्राटे कब डेंजरस हो सकता है।